हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। बच्चों, आज हम क्लास फोर्थ की यूनिट 1 का सेकंड चैप्टर नेहाज अलार्म क्लॉक पढ़ेंगे। कल हमने आपको इसका रीडिंग के लिए एक वीडियो भेजा था, आपने पढ़ा होगा। आज इसका मीनिंग समझेंगे, इस पाठ का अर्थ जानेंगे। बच्चों, एक नेहा नाम की लड़की है। उसके कमरे में एक अलार्म घड़ी रखी हुई है, अलार्म क्लॉक रखी हुई है। अब अलार्म लगाया जाता है सुबह उठने के लिए, जल्दी उठना होता है आपको, तो हम घड़ी में अलार्म लगा देते हैं। जितने बजे का, 5 बजे का, 6 बजे का, जितने बजे आपको उठना है उतने बजे का अलार्म लगाते हैं। तो जब उतना बज जाता है, जैसे 5 बजे का अलार्म लगाए तो 5 बजे घड़ी ट्रिन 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 की आवाज़ करके आपको उठा देती है। तो इसी तरह नेहा जो लड़की है, उसके कमरे में भी एक अलार्म घड़ी रखी हुई है। जैसे ही मॉर्निंग का 6 o'clock यानी सुबह 6 बजता है, उसकी घड़ी ज़ोर से बजने लगती है, ट्रिंग ट्रिंग ट्रिंग। तो नेहा क्योंकि नींद में है, तो वो अपने ब्लैंकेट में, अपने कंबल में करवट बदलती है और कहती है, अरे यार, ये घड़ी जो है मुझे सुबह सुबह उठा देती है। कितना अच्छा होता अगर ये घड़ी मुझे सुबह नहीं उठाती, थोड़ी देर और मैं सो पाती। तो तभी क्या होता है कि कुछ गिरने की आवाज़ आती है। असल में नेहा की अलार्म घड़ी नीचे गिर जाती है और टूट जाती है, टूटकर ख़राब हो जाती है। तो नेहा बहुत खुश होती है, वो कहती है, अरे वाह, अब कल से ये अलार्म घड़ी मुझे परेशान नहीं करेगी और मैं जितनी देर चाहूँ उतनी देर सो सकती हूँ। ऐसा ही होता है अगले दिन, क्योंकि उसकी अलार्म घड़ी ख़राब हो गई है। तो अगले दिन 6 o'clock 6 बजे सुबह कोई अलार्म नहीं बजता है और नेहा सोती रहती है। लेकिन तभी थोड़ी देर में क्या होता है, उसकी जो कमरे की जो खिड़की है, विंडो, उसकी जो सिल है, खिड़की की जो दहलीज है, वहाँ से 2-4 बर्ड्स उसके कमरे के अंदर आ जाती हैं, चिड़िया आ जाती हैं। और वो देखती हैं कि नेहा तो अभी भी सो रही है। तो वो नेहा से कहती हैं, अरे नेहा, उठ जाओ उठ जाओ, सुबह हो गई है। उनकी आवाज़ सुनकर नेहा जाग जाती है और कहती है, अरे यार, आज अलार्म घड़ी तो नहीं है, लेकिन इन चिड़ियाओं ने मुझे उठा दिया। कितना अच्छा होता अगर ये चिड़िया मुझे परेशान नहीं करती, सुबह सुबह सोने देती। ये चिड़िया मुझे अकेले क्यों नहीं छोड़ देती, इन्हें मुझे सोने देना चाहिए, मुझे परेशान नहीं करना चाहिए। तो नेहा की ये इच्छा भी पूरी हो जाती है। अगले दिन जब नेहा सो रही होती है, तो ना तो अलार्म घड़ी उसको परेशान करती है और चिड़िया भी नहीं आती हैं उसके कमरे में। तो वो सोती रहती है, सोती रहती है। लेकिन तभी वो देखती है कि उसकी खिड़की से बहुत तेज़ सूरज की रोशनी, सुबह सुबह क्योंकि सूरज निकल आता है, तो उसका पूरा कमरा सूरज की रोशनी से, सनशाइन से भर जाता है। तो जब उसकी आंखों में सूरज की चमक पड़ती है तो वो एकदम उठ जाती है। वो कहती है, अरे यार, आज घड़ी भी नहीं है, चिड़िया भी नहीं है, लेकिन ये सूरज मुझे सोने नहीं दे रहा है। उठ जाती है फिर वो। तो वो कहती है, अरे यार, कितना अच्छा होता है, ये सूरज भी मुझे परेशान नहीं करता, सोने देता। तो उसकी ये इच्छा भी पूरी हो जाती है। नेक्स्ट डे, अगले दिन, अलार्म घड़ी भी नहीं बजती है और चिड़िया भी उसको परेशान नहीं करती हैं। और जो सूरज है, सन है, वो भी क्लाउड्स के पीछे, बादलों के पीछे छुप जाता है। तो जब सन बादलों के पीछे छुप जाता है, तो उसकी रोशनी, उसकी जो किरणें हैं, वो नेहा के कमरे में बहुत ज़्यादा नहीं पहुंचती हैं। तो नेहा को परेशानी नहीं होती है, नेहा सोती रहती है। लेकिन तभी नेहा के कानों में उसकी मम्मी की आवाज़ आती है, नेहा, उठ जाओ उठ जाओ, वरना तुम्हारी स्कूल की बस मिस हो जाएगी, छूट जाएगी। नेहा फिर अपने अंदर ही बुदबुदाती है, कहती है, अरे यार, मम्मी मुझे क्यों परेशान करती हैं, आज सूरज भी नहीं है, चिड़िया भी नहीं है, अलार्म क्लॉक भी नहीं है, तो आज मम्मी ने मुझे उठा दिया, ये सब मुझे सोने नहीं देते हैं। तो नेहा की मम्मी उसे कहती है, बेटा उठ जाओ, वरना आपकी स्कूल बस छूट जाएगी। नेहा उठती है, तैयार होती है, स्कूल को चली जाती है। अब कोई चारा नहीं है भाई, मम्मी तो मम्मी है, मम्मी तो उठाएंगी आपको, है ना। तो नेक्स्ट डे क्या होता है, नेहा सुबह सुबह अचानक उठती है। उसको कोई आवाज़ नहीं सुनाई दी, ना चिड़िया की, ना अलार्म घड़ी की, ना ही सूरज, ना मम्मी। लेकिन वो उठ जाती है अचानक से और वो अपनी घड़ी की ओर देखती है। घड़ी में 6 बज रहा होता है सुबह का। तो वो अपनी मम्मी के पास जाती है, कहती है, मम्मी, आज मुझे किसने उठाया। उसकी मम्मी हंसती हैं, कहती हैं, बेटा, किसी ने नहीं, तुम अपने आप उठ गई। तो
तो नेहा कहती है ऐसा कैसे हो सकता है मम्मी, मैं अपने आप कैसे उठ गई, किसी ने तो मुझे उठाया होगा, मैं कैसे उठी अपने आप। तो उसकी मम्मी उसको समझाती हैं, बेटा आप एक बात बताओ, आप रोज़ सुबह नाश्ता करते हो, दिन में ठीक 1 बजे आपको लंच चाहिए, खाना खाते हो, और रात को डिनर करते हैं हम, तो आप बताओ ये सब काम आप टाइम पे क्यों करते हो, कैसे करते हो। तो नेहा कहती है मम्मी मुझे भूख लग जाती है तब मैं खाना खाती हूँ। तो उसकी मम्मी बताती हैं बेटा इसी तरह हमारे शरीर के अंदर भी एक अलार्म क्लॉक लगी होती है जो हमको बताती है कि कब हमें सोना है, कब हमें जागना है और कब हमें खाना खाना है। तो नेहा समझ जाती है, कहती है अरे वाह, हम मेरे शरीर के अंदर भी एक अलार्म घड़ी है, तभी तो आपने भी देखा होगा कि रात के समय 9 बजे 10 बजे हमको नींद आ जाती है अपने आप। हमें नींद सोने के लिए कोई अलार्म घड़ी थोड़ी ना बताती है, हमें हमारा शरीर अपने आप थक जाता है और हमें नींद आ जाती है। इसी तरह सुबह सुबह हमारा शरीर एकदम अपने आप उठ जाता है। तो ये हमारे बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर भी एक तरह की घड़ी है जो हमको बताती है कि अब सोने का समय है, अब खाने का समय है और अब जागने का समय हो गया है। तो अभी नेहा ये बात समझ जाती है और नेहा अपनी मम्मी से कहती है मम्मी मुझे जल्दी करनी चाहिए वरना मेरी स्कूल बस छूट जाएगी। नेहा की मम्मी उससे कहती हैं बेटा चिंता मत करो, आज आराम करो क्योंकि आज संडे है। अरे नेहा कहती है ओहो आज तो संडे है, आज तो स्कूल बस आएगी ही नहीं। तो बच्चों आपको ये कहानी कैसी लगी? बहुत अच्छी कहानी है। आप लोग इसका जो रीडिंग के लिए मैंने आपको वीडियो भेजा था उसको बार बार चलाकर पढ़ना। जो भी वर्ड्स आपको समझ में नहीं आए वो आप वीडियो को दोबारा चलाकर पढ़ने की कोशिश करना, और फिर भी नहीं आएंगे तो आप मुझसे ग्रुप में पूछ सकते हो। बाय बाय।